दोस्तों, खेमपुर रिपेयर यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरे पास में आज ब्लूटूथ स्पीकर है और इस स्पीकर में प्रॉब्लम यह है कि इसमें आवाज़ बिल्कुल भी क्लियर नहीं आ रही है। भर भरा के आवाज़ आ रही है, मतलब साफ आवाज़ नहीं आ रही है। ये प्रॉब्लम बहुत सारे ब्लूटूथ स्पीकर में आती रहती है, तो आज हम इसी प्रॉब्लम को ठीक करने वाले हैं। पहले मैं इसको ऑन करके आपको इसकी साउंड सुनाता हूँ कि इसमें कैसी साउंड आ रही है। तो यहाँ पर हम इसको ऑन करेंगे और जैसा कि आप देख रहे हैं कि ऑन का बटन ये है, तो मैं इसको प्रेस करता हूँ। प्रेस करने से ये ऑन नहीं हो रहा है, मुझे लगता है इसका की जो है वो सही तरीके से काम नहीं कर रही है। तो हो सकता है इसकी बैटरी ऑन हो गया है और अब हम इसको ब्लूटूथ से कनेक्ट करेंगे। ठीक है, पेयर कर देते हैं। कनेक्ट कर दिया है। अब इसमें मैं आपको सुनाता हूँ, एक वीडियो लगा लेता हूँ और अपनी साउंड सुनाता हूँ कि किस टाइप की इसमें साउंड आ रही है। हेलो दोस्त, खेमपुर रिपेयर यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज आप देख सकते हैं मेरे पास में इसमें देखिए, जब मैं कम आवाज़ पे चलाऊंगा ना, तो इसमें आपको जो साउंड है उसमें कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आएगी। ठीक है, आप ज़रा साउंड पर ध्यान देना। मैं आवाज़ इसकी बढ़ाने वाला हूँ। एम्पलीफायर है या कोई ब्लूटूथ का स्पीकर है, तो तीनों तरह की सिस्टम में आपको ये आईसी लगी हुई मिलती है। इस आईसी को इसलिए लगाया जाता है क्योंकि एम्पलीफायर हो या फिर होम थिएटर, दोनों में 12 वोल्ट होते हैं और ये आईसी जो है 12 वोल्ट को रेगुलेट यानी कि कम करके 5 वोल्ट कर देती है। कार्ड हमारा ब्लूटूथ वाला चलता है 5 वोल्ट पे, अगर हम 12 वोल्ट पे लगाएंगे तो वो खराब हो जाता है और अलग से उसमें 5 वोल्ट की सप्लाई होती नहीं है, ना एम्पलीफायर में ना होम थिएटर में। तो इस आईसी का इसीलिए यूज किया जाता है। तो दोस्तों, आज मैं आपको तो जब हम इसको चला रहे हैं लगभग 80 के ऊपर, तो इसमें आवाज़ बहुत ज़्यादा भरभरा रही है, क्लियर आवाज़ नहीं आ रही है। तो यही आज हम ठीक करने वाले हैं। इसके लिए हम क्या करेंगे, आईसी के कनेक्शन बताऊंगा। वो पहले तो इसको यहाँ पर फ़ोन को मैं हटा देता हूँ। सबसे पहला काम जो है वो ये है कि हमें इसको ओपन करना होगा और उससे भी पहले मैं इसको कर लेता हूँ ऑफ। इसमें मेन प्रॉब्लम मुझे लग रही है वो है हमारे इस स्पीकर की, मतलब ये जो वूफर है इसकी प्रॉब्लम मुझे लग रही है। क्योंकि इसमें मैं थोड़ा पास से आपको दिखाता हूँ, बाद में मैं आपको इसको चला कर भी दिखाऊंगा। तो आप देख सकते हैं कि आपको इसमें कुछ यहाँ पर कमी लग रही होगी। मैं थोड़ा सा आपको और पास से दिखाता हूँ। देखिए, मैं इस कॉइल को दबाता हूँ तो आप समझ गए होंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। चारों तरफ से इसका पर्दा यहाँ पर बीच में से ज़्यादा चलने की वजह से क्या हुआ है कि कट गया है चारों तरफ से। और ये कब कटता है, जब ये स्पीकर जो ये है ये ज़्यादा चलता है, वर्क करता है। तो इस वजह से इसमें जो है प्रॉब्लम ये है कि इसकी नीचे की कॉइल अलग चल रही है, ऊपर के रिंग से कनेक्ट नहीं है। अगर कनेक्ट होती तो इसमें साउंड फुल आती और आवाज़ भरभराती नहीं। चलिए मैं एक बार आपको इसको प्ले करके और दिखाता हूँ। तो इस आईसी का इसीलिए यूज किया जाता है। तो दोस्तों, आज मैं आपको इस आईसी के कनेक्शन बताऊंगा, वो भी इसलिए क्योंकि अगर आपके होम थिएटर की खराब हो जाती है तो आपको वोल्टेज का पता हो, आप इसको उल्टा ना लगा दें या फिर अपने कार्ड की सप्लाई उल्टी ना लगा दें जिससे कि आपका कार्ड खराब हो जाए। और इसका नंबर है 7805। तो आप इसको 7805 आप आपने देख लिया कि नीचे की कॉइल इसकी चल रही है, ऊपर का रिंग से ही जुड़ा हुआ नहीं है। इसीलिए क्या हो रहा है, इसमें इसमें प्रॉब्लम ये हो रही है कि इसमें आवाज़ भरभरा रही है और आवाज़ जो है वो क्लियर नहीं आ रही है। तो मैंने इसको ऑफ़ कर दिया है।
और स्पीकर का जो जैक है अब हम इसको छुटा लेंगे, क्योंकि हमें इसकी प्रॉब्लम का पता चल गया। अब इसका सॉल्यूशन देखिए दो तरीके से हो सकता है। पहला तरीका तो ये है कि आप इसको ट्यूब की मदद से चिपका दें और चिपकाने के बाद में इस पर इसको सुखाएं और सुखाने के बाद दोबारा से इस पर ट्यूब लगाएं, फिर इसको सुखाएं। तो इसमें क्या होगा, बहुत टाइम लगने वाला है, ये तुरंत काम नहीं हो सकता। दूसरा तरीका ये है कि आप इसकी जगह पर कोई दूसरा नया स्पीकर लगा दें, नया लगा देंगे तुरंत काम हो जाएगा। तो मैं आपको स्पीकर दिखाता हूँ, इसमें का स्पीकर जो है वो आपको दूसरा दिखाता हूँ कि किस टाइप का होता है। देखिए ये स्पीकर बिल्कुल न्यू है और इसका जो यहाँ पर कोन है वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं है, आप देख सकते हैं। तो या तो आप ये करें कि इसको रिपेयर कर लें, चिपका लें, जिसमें टाइम बहुत लगता है लेकिन ये भी काम करता है, या फिर आप नया लगा दें। तो मैं फ़िलहाल इसमें नया नहीं लगाऊंगा, इसको चिपकाऊंगा, ठीक है। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि इसको जो चिपकाते हैं हम इस टाइप के ग्लू से चिपकाते हैं। तो क्या होता है कि ये स्पीकर चिपकाने वाला ग्लू होता है और ये भी पहले इसी से चिपका होगा। इसका जो ये कोन वगैरह है इसी से लगता है, जो इसका ये कैप है। तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, इससे चिपकाने के बाद ये जल्दी ख़राब नहीं होगा। जब इसका पर्दा बिल्कुल ही गल जाएगा तभी ख़राब होगा, लेकिन ये पर्दा गला हुआ नहीं है, इसकी कंडीशन अच्छी है, आप देख सकते हैं। अगर गलता तो यहाँ पर ये टूट जाता, लेकिन ये नहीं टूट रहा है, इसकी कंडीशन अच्छी है, इसलिए हम इसको चिपका देंगे। पहले थोड़ा थोड़ा ट्यूब लगाएंगे, उठा करके इस तरीके से चिपकाना है, इस तरीके से उठा के, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें दोबारा से लगाएंगे। तो फटाफट से मैं इसको चिपका लेता हूँ और इसको दोनों बार सुखाने के बाद आपको इसकी साउंड भी सुनाऊंगा। दोस्तों इसको काफ़ी घंटे हो गए हैं और अब ये ट्यूब आप पास से देखिए पूरी तरीके से सूख गया है। अब इसको हम कहीं भी टच करते हैं, देखिए, तो ये नहीं छूटेगा, ठीक है। मतलब स्पीकर हमारा सही हो गया है। इसकी वायर यहाँ पर टूट गई है तो इस कनेक्शन को करेंगे, उसके बाद इसको मैं आपको इसकी साउंड सुनाऊंगा कि कैसी इसकी साउंड है। तो मैं फटाफट से इस वायर को भी लगा लेता हूँ। वायर को लगा दिया है अच्छे तरीके से और अब मैं इसका जैक पीसीबी पर लगाऊंगा और पहले इसको चेक करके देखेंगे कि अब और जबकि साउंड में कितना अंतर आ गया है, मतलब साउंड इसकी बढ़िया हुई है या अभी भी ये भड़बड़ा रहा है पहले की तरह, ठीक है। तो मैंने इसको लगा दिया है और अब मैं इसको ऑन कर लेता हूँ। तो हमने इसको ऑन करा है, लेकिन Bluetooth mode ये काफ़ी देर में ऑन हुआ, मुझे लगता है शायद इसकी connected. बैटरी डाउन है। तो अब एक बार मैं यहाँ पर वही वीडियो प्ले करूँगा जो पहले चल रही थी, ठीक है। तो इस पे लगाते हैं 12 वोल्ट की, जो आपकी 12 वोल्ट हो उसकी, ठीक है। आउटपुट आपको लेना है तो एक नेगेटिव वोल्ट की वायर आप फिर से यहाँ लगाएं और दूसरी, जितनी आवाज़ इसकी 50% पे अब है, इतनी आवाज़ पहले इसकी 100% पे थी। मतलब आवाज़ भी जो है वो पहले के मुकाबले बढ़ गई है। तो मैं भी आपको थोड़ा पास से सुनाता हूँ। यहाँ पर लगा दें, ठीक है। तो ये जो वायर होगी आउटपुट की, ये आपको अपने कार्ड में लगाना है। जो कार्ड की स्टेप होती है मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए इस टाइप की स्टेप होती है, इस टाइप की, ठीक है। तो मैंने आपको थोड़ा, ये बड़ी ज़्यादा है तो मैं आपको थोड़ा छोटा करके दिखा देता हूँ, ठीक है। देखिए इस टाइप की जो स्टेप होती है ये आपके ब्लूटूथ कार्ड में लगती है। ब्लूटूथ यूएसबी कार्ड जो होता है उसमें Low battery. Please charge. वायर थोड़ी लंबी वाली है मेरे पास में। इतनी लंबी आप जानना चाहते हैं कि कहाँ से आई है मेरे पास, तो आप मुझे कमेंट करें, मैं आपको बताऊंगा कि ये वायर आपको कहाँ से मिल सकती है। चलिए मैं आपको चेक करके भी दिखा देता हूँ, जिससे कि आप कनेक्शन करें तो आपको कोई दिक्कत ना आए। तो ये हमने नेगेटिव वोल्ट वाली वायर लगा दी है और ये हमारी पॉजिटिव 12 वोल्ट की वायर है, ठीक है। तो इस वायर को हम यहाँ पर लगा देते हैं। आपको आउटपुट लेने के लिए देखिए दोस्तों, आपको इस तरीके से कनेक्शन करना है। जो ब्लैक की वायर है उसको आपको यहाँ पर ब्लैक पर लगा देना है। मैं आपको लगाकर दिखा देता हूँ, ठीक है। और जो आपकी रेड वाली वायर होगी इसको आपको यहाँ पर लगाना है। अब ये आपके कनेक्शन जो हैं आउटपुट के, अब ये स्पीकर जो है एकदम ओके हो गया है। मतलब हमें जो है वो इस टाइप का
ये वाला नया स्पीकर लगाना नहीं पड़ा, हमने उसी पुराने स्पीकर को सही कर दिया और आवाज़ भी इसकी पहले की तरह फुल हो गई है। तो अगर आपका स्पीकर भड़बड़ाता है तो आप एक बार अपने इस ब्लूटूथ स्पीकर को खोल के ज़रूर देखें, हो सकता है कि उसका स्पीकर ही ख़राब हो, जैसा कि इसका कोन ख़राब था। और अब हमने इसको ठीक कर दिया है, एकदम बढ़िया वर्क कर रहा है। मैं सॉन्ग कोई सुना नहीं सकता, नहीं तो मैं आपको सॉन्ग भी सुनाता। इसकी ऑडियो क्वालिटी बहुत बढ़िया है। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, जानकारी अच्छी लगी, तो आप इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सपोर्ट करें। और अगर आपका कोई सुझाव या सवाल है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।